सो है भाई इट्स फैमिली, कैसे आप लोग आए हो? आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम ये वाला चीज का अनबॉक्सिंग करेंगे। आप लोग थंबनेल में जरूर देखे होंगे मैं किस चीज का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। एक कीबोर्ड है। तो ये कोई रिपेयरिंग या एक्सपेरिमेंट का वीडियो नहीं होगा, ये सिर्फ अनबॉक्सिंग का वीडियो होगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हो और आप लोग एंजॉय कीजिए। सो गाइस, ये रहा कीबोर्ड। इसका ऊपर का जो कार्डबोर्ड था वो मैंने पहले ही उतर लिया था, क्योंकि मैं हाथ से वीडियो बना रहा हूँ। चल मैं निकल। और एक बात, एक 8 GB क्या बोलते हैं 8 GB कीबोर्ड है। तो चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। और मैं हाथ से वीडियो बना रहा हूँ तो वीडियो थोड़ा हिल सकता है, उसके लिए सॉरी। ये है मेरे पास उहू यंत्र। ये है इसका वारंटी कार्ड। चल तू भी निकल। इसका बावर हटा के आपको दिखाता हूँ कीबोर्ड का लुक। और एक बात, ये एक वाइट कीबोर्ड है, वायरलेस नहीं है। मैं बताना भूल गया था इंट्रो में। अबे यार निकालना। देख लो कीबोर्ड का लुक। और एक बार, इसका बटन कितना ऊंचा ऊंचा है देख लो एक बार। इसका नीचे है 8 GB लाइट। देखो सफ़ेद सफ़ेद जो दिख रहा है ना। अबे मेरा कैमरा भी ना। ये देख लो सफ़ेद सफ़ेद जो नीचे दिख रहा है, ये है इसका LED। जब कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होता है तो ये अचानक से अपने आप जलता है। तो ये मैं कोई ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा था, बस हमारा घर का जो कीबोर्ड था पहले वो ख़राब हो चुका था, इसलिए थोड़ा नया कीबोर्ड हमने ऑर्डर किया है। तो ज़्यादा बकवास नहीं करता हूँ, सीधे मुद्दे पे आते हैं। तो गाइस, कैसा लगा आपको ये छोटा सा वीडियो? तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, मैं कोई ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। और ये हमने लिया इसलिए कि हमारा घर में जो कीबोर्ड था वो ख़राब हो चुका है, इसलिए थोड़ा नया कीबोर्ड हमने ऑर्डर किया है। इसमें सिर्फ एक्स्ट्रा फीचर्स यही है, ये 8 GB कीबोर्ड है। तो आप लोग अगर खरीदते हो, मेरे जो ब्रांड आपने देखा है उससे ही खरीदना होगा, ऐसा कोई मतलब नहीं है। आप अपने मर्जी से जो भी आप लोगों को अच्छा लगे वही आप खरीदना। तो ज़्यादा बकवास नहीं करूँगा, चलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ मिलता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? बाकी सब समझ लियो। बाय बाय।